जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाता है, आज उसका पापड़ बनने वाला है। आओ देखते हैं। तो बताऊं, इनमें से कौन सी गाड़ी चोरी की है? यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत कर। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी ये काम करना हो। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हो और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना हो। और बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिखकर जाना। तो देखा दोस्तों, यही थी ना चोरी।